हाय फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं मारुति सुजुकी इको के एसी के बारे में। इको के अंदर कॉमन प्रॉब्लम है कि एसी फ्लो धीरे धीरे कम हो जाता है, क्योंकि एसी फिल्टर, कैबिन फिल्टर इको के अंदर आता नहीं है, तो वो धीरे धीरे डस्ट और मिट्टी वगैरह कूलिंग कोयल पे जाम हो जाते हैं। तो कूलिंग कोयल एकदम चोकअप होने से यहाँ पे एयर फ्लो मिलता नहीं है इको में। वो बिना गैस निकाले कैसे क्लीन करते हैं आज बताने वाला हूँ। हाय फ्रेंड्स, मैं मयूर मोटर्स बायर। आज मैं आपको बताने वाला हूँ मारुति इको का जो कॉमन प्रॉब्लम है। ये मारुति इको है, एसी गाड़ी है। तो फ्रेंड्स, जब भी ये एसी गाड़ी को एसी में चलाते हैं हम लोग, तो एसी के अंदर से चिल्डनेस जो होना चाहिए, जो कूलिंग, वो नहीं मिलता है हमको। और जैसे ही यहाँ से हम फ्लो ऑन करते हैं ना, तो अजीबोगरीब आवाज़ आता है, शायद आपको सुनाई दे। बहुत एसी का ब्लोअर का नॉइज़ है। और फैन भी कुछ चाहिए इतना हवा नहीं भेजता है यहाँ पे, इतना सा ही हवा। पीछे वाले को तो एकदम गर्मी ही लगता है। तो हम आज का इसका करने वाले हैं एसी सर्विस। तो एसी सर्विस इसका दो तरीके से रहता है, एक पूरा कूलिंग कोयल निकाल के क्लीन करके, और दूसरा बिना गैस निकाले। जो सबसे सस्ता और आसान तरीका है वो बिना गैस निकाले। तो मैं आज आपको बताने वाला हूँ बिना गैस निकाले इसका एसी कैसे हम सर्विस कर सकते हैं। क्योंकि ये इको के अंदर कॉमन प्रॉब्लम है कि इसके अंदर फिल्टर नहीं आता है, कैबिन फिल्टर नहीं आता है। तो ये क्या, उसका कूलिंग कोयल जाम हो जाता है। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि किस जगह से वो साफ करते हैं और कैसे साफ करते हैं और कितना कचरा यहाँ पे लगता है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, ये ग्लो बॉक्स हमें निकालना रहता है। मैं निकाला हूँ पहले से आपको दिखाने के लिए सिर्फ ये। तो यहाँ पे एक बटन रहता है, पुश बटन, वो ऐसा रहता है, वो निकालना चाहिए हमें। ठीक है फ्रेंड्स, और ये ग्लो बॉक्स निकल जाएगा। बाद में यहाँ पे ये उसका अंदर बाहर की हवा के लिए दिया जाता है, फ्रेश और रिफ्रेश हवा के लिए, वो खोलना रहता है हमें। इसका करेंगे तो अंदर की हवा रहेगी, और इसे लगाएंगे तो बाहर की हवा जाएगी। तो ये अभी बंद हो जाता है और ये खुलता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे उसका कैबिन फिल्टर आता है, लेकिन इको के अंदर नहीं दिया जाता है। तो सबसे पहले हमें ये निकालना है। तो यहाँ पे लगा रहता है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे उसका एक 10 नंबर का बोल्ट रहता है, यहाँ पे एक, और एक यहाँ पे। 2 बोल्ट निकालोगे, और तीसरा यहीं से एक बोल्ट है इसका, जो डैशबोर्ड का है, शायद दिखाई दे। तो ये हिल जाएगा, तो यहीं से ये निकल जाएगा। और ये उसका केबल रहता है, केबल भी निकालना जरूरी है। तो यहाँ से थोड़ा तकलीफ होगा, लेकिन निकल जाएगा, वो निकल जाएगा। तो इसको निकाल के साइड में रखना है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि जहाँ पे कोयल जाम है वो कैसे जाम है। आप देख सकते हो पूरा जाम है ये कोयल। तो यहीं से ये जाम है, तो हवा तो आने वाला नहीं है। तो इसको करने वाले हम क्लीन। तो फ्रेंड्स, जो हमारा हवा आ रही है वो यहीं से आ रही है यार। तो वो बीच में जो ठंडा करने के लिए, चिलिंग करने के लिए जो कूलिंग कोयल रहता है, वो जाम हो गया है। तो वो जाम कोयल को हमें क्लीन करना है। आप देख सकते हो मेरे फिंगर जहाँ पे टच हुए है वो कितना क्लीन हुआ है, और बाकी का भाग। तो हम क्लीन करेंगे तो एकदम क्लीन हो जाएगा। ये बिना गैस निकाले भी हम कर सकते हैं। फ्रेंड्स, कूलिंग कोयल साफ करने के लिए हमें चाहिए एक ब्रश। आप कोई भी इस तरीके का ब्रश ले लो जो मुलायम हो, सामने वाली फिंस को कोई नुकसान न पहुंचाए, ऐसा हल्का सा ब्रश चाहिए हमें। और एक ये साधारण सा स्प्रे चाहिए। तो हम क्या, इससे उसको साफ कर देंगे एकदम कूलिंग कोयल को, और बाहर उसके बाद में इसे पानी लगा देंगे हम। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये पानी लगाने के बाद हमारा कूलिंग कोयल होगा जो एकदम क्लीन हो जाएगा। अगर आप मैकेनिक हो तो आप उसको एयर कंप्रेशन थोड़ा सा डिस्टेंस रख के मार सकते हो। एकदम करीब से मारोगे तो उसकी फिंस बैंड हो जाएगी, तो कूलिंग कोयल में से हवा बहुत पास नहीं होगी। वो बहुत ध्यान रखने वाली चीज है। लेकिन आप ये ब्रश और ये स्प्रे से काम करोगे तो चल जाएगा। तो मैं दिखा नहीं सकता, यहाँ से मैं उसका काम करने वाला हूँ और बाद में आपको दिखाता हूँ। पहले दिखाया मैंने कितना खराब है। तो यहाँ से हवा भी आ जाएगी एकदम हमारे परफेक्ट। फ्रेंड्स, आप देख सकते हो कितना सा यहाँ पे जो डस्ट कचरा है, वो पर्टिकुलर जो हवा का जो मिट्टी चल जाती है, धूल वगैरह, वो इस तरीके से जाम हो जाती है वहाँ पे। तो हम उसको साफ कर रहे हैं। तो इस तरीके से हमारा कूलिंग कोयल जाम हो जाता है।
थोड़ा सा फ्रेंड साफ हुआ है, आप देख सकते हो इतना सा मैंने कचरा निकाला हुआ है और थोड़ा सा यहाँ पे ब्रश में से भी। तो ये क्लीन करते करते हम इतना सा साफ कर चुके हैं। इसको इस तरीके से क्लीन करना है फ्रेंड्स। ट्राई करता हूँ दिखाने का। इस तरीके से हम साफ करते हैं फ्रेंड्स इसको। अभी तो ये 20% ही क्लीन हुआ है, पूरा 80% क्लीन करना बाकी है। धीरे धीरे वैसे स्टेप बाय स्टेप करते जाएंगे, वो क्लीन हो जाएगा पूरा। फ्रेंड्स वो हमने कूलिंग कोयल ब्रश से साफ करने के बाद हमें यहाँ पे पानी की जरूरत पड़ती है। तो अगर आपका फुहारा नहीं है या फुहारा काम नहीं करता है, आपको बताओ फुहारा अगर ये फुहारा नहीं है आपके पास और काम नहीं करता है, लगता नहीं आपको लगाने में दिक्कत हो रही है, तो आप क्या करते हो, ये वॉशर का जो रहता है ना विंडशीट का वॉशर, उसका पाइप यहाँ से निकाल देना है हमें और एक एक्स्ट्रा पाइप यहाँ से लगा देना है। और सबसे पहले क्या करना है, वाइपर का जो सॉकेट है वो यहाँ से निकालना है, क्योंकि जब भी हम विंडशीट का वाइपर ऑन करते हैं तब यहाँ से वाइपर हमारा ऑफ होना चाहिए और सिर्फ अकेला मोटर ही घूमना चाहिए। तो हमने एक्स्ट्रा पाइप लगा दिया है फ्रेंड्स। और यहाँ पे आप कोई भी शैम्पू वगैरह कोई भी क्लीनर वहाँ पे लगा सकते हो डायरेक्ट, और बाद में इस तरीके से हम यूज़ करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स हम यहीं से सीधा उसका फुहारा लगाने वाले हैं। दिखाता हूँ मैं आपको, लगाओ। उसका प्रेशर भी बहुत रहता है फ्रेंड्स, बस। तो फ्रेंड्स इस तरीके से हम उसका काम करने वाले हैं। आप देख सकते हो फ्रेंड्स पहले कितना खराब हालत थी इसकी कोयल की, अब बढ़िया हो गई है। इस तरीके से हल्का हल्का हमें क्लीन करना है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स इस तरीके से हम क्लीन करने वाले हैं इसको। तो सबसे पहले हम करता वीडियो पोज। अभी खराब पानी आएगा हमारा, जब अंदर से पानी लगाएंगे फ्रेंड्स तो यहीं से ड्रेन होगा, और ये भी होना जरूरी नहीं, तो वरना अंदर पानी आ जाएगा, वो बहुत गीला हो जाएगा। यहीं से कितना खराब पानी आ रहा है आप देख सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, एकदम मिट्टी वाला पानी है, आप देख सकते हो। इस तरीके से हम उसको क्लीन करने वाले हैं फ्रेंड्स। हमने ब्रश से, शैम्पू वाला पानी से और विंड वॉशर से भी हमने बहुत सारा उसको यहाँ पे कूलिंग कोयल को क्लीन कर लिया है। और आपको दिखाता हूँ मैंने पहले कैसा था और अब कैसा है। फ्रेंड्स पहले कैसा था आप देख सकते हो, और अब कितना एकदम नया सा हो गया है। अब जब भी हम गाड़ी का एसी ऑन करेंगे तो एकदम एसी फ्लो देगा हमको, पूरा फ्लो आएगा। पहले कम फ्लो आ रहा था, यानी कि एयर का जो प्रेशर है वो पहले कम था 4 पे, अब 2 पे रखेंगे तो 4 के जितना 3 जितना 1 2 3 रहता है इको में। 3 पे जितना रखते हैं उतना भी 1 या 2 में देगा। और सबसे केयरफुल चीज मैं आपको दिखा दूं यहाँ पे, तो इको के अंदर कॉमन प्रॉब्लम है ये इसका ECM है फ्रेंड्स। तो जब भी पानी डालो आप यहाँ पे तो उसको ध्यान रखना है, उसी को कपड़ा रखना हो, यहाँ पे पानी नहीं लगना चाहिए। और एयर भी मारना जरूरी है, वरना वहाँ पे पानी लग जाएगा तो एसी बचाने में आप का गाड़ी का ECM खो बैठोगे, और इसका खर्चा बहुत ज्यादा रहता है। तो ये एकदम केयरफुल चीज है। ये ECM है, गाड़ी का मगज रहता है, ये इसका दिमाग है। ये दिमाग पे कोई सा पानी भी लगना नहीं चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, तो एक बार फिर से दिखाता हूँ। और करो ब्लोअर ऑन पूरा। अब देख सकते हो फ्रेंड्स एकदम फ्लो आ रहा है मेरे को। आपको साउंड शायद कैमरे में सुनाई दे वीडियो में, लेकिन फ्लो तो आपको दिखाई नहीं देगा। यहीं पे देख सकते हो आप। तो मैं एहसास कर रहा हूँ कि एकदम मेरे मुंह पे एयर आ रहा है परफेक्ट दोनों तरफ से। पहले जो कम था मैंने वीडियो में आपको दिखाया कि जो कूलिंग कोयल रहता है वो पूरा जाम था, वो क्लीन करके दिखाया। तो आप बिना खर्चे करवाए, ज़्यादा पूरा एसी सर्विस कराए बिना भी आप बिना गैस निकाले भी ये कूलिंग कोयल क्लीन कर सकते हो। इस तरीके से इको में ये कॉमन प्रॉब्लम है, क्योंकि इको के अंदर कैबिन फिल्टर कंपनी नहीं दे रही है फ्रेंड्स। और जब भी कूलिंग कोयल जाम हो जाएगी तो पीछे वाले को एयर मिलना और ठंडा जो पवन मिलता है वो नहीं मिलता, इसलिए वहाँ पे बहुत गर्मी लगती है। तो ये कॉमन प्रॉब्लम है। अब पूरा कैबिन पीछे भी एयर जाने लगा है, एकदम फ्लो है। तो फ्रेंड्स एसी ऑन है, एकदम फ्लो आ रहा है।
कंप्लीट फिट कर लिया है हमने फ्रेंड्स। यहीं पे आपको दिखाते हम इसको, इस तरीके निकाल के हमने वो ऊपर का निकाला हुआ था वो फिट कर दिया है कंप्लीट। उसका काम यही है कि ये सफोकेशन वाली एयर है, ये यहीं से यहीं काम करता है। ये वो हमने निकाला था और आपको दिखा दूं, अगर आपकी गाड़ी के अंदर ये पाइप ठंडा हो रहा था वो एकदम और चिल्डनेस नहीं है तो आपको कूलिंग कॉइल क्लीन करवाना जरूरी है, क्योंकि ये जब तब भी ठंडा होता है कि जब भी एसी हमारा कंप्लीट हो, और यहाँ से ड्रेनेज होना चाहिए, जरूरी है ये, यहीं से पानी पड़ना जरूरी है। आप देख सकते हो कचरा मैंने साफ किया है, अभी फिर भी आ रहा है थोड़ा थोड़ा। तो फ्रेंड्स ऐसा वीडियो देखने के लिए मयूर मोटर्स चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। अभी एक पे अभी फुल फ्लो आ रहा है, जैसे कंपनी का न्यू ब्रांड आता है इसी तरीके से हमारा अभी एसी काम कर रहा है। ऐसे वीडियो देखने के लिए मयूर मोटर्स चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। हमारा एड्रेस आपको मयूर मोटर्स बाहर लिखोगे तो गूगल में मिल जाएगा, और ओनली फॉर व्हाट्सअप कीजिए, मेरे को कॉल मत कीजिए। सॉरी भैया, इतना बच्चा प्यार देने के लिए धन्यवाद।